हाय सांग मैंने जय जगन्नाथ वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सकाल सकाल रेडी हुई आम टे मंदिर बाहरलु कारण आज थी संक्रांति आम तो तरतर हो मंदिर जाइलु कि मंदिर गला बेलू भिड़ होता आम मंदिर बहुत समय ठिया है फाइनाल ठाकुर सह दर्शन हो गला और दर्शन कर आम भलरे भलरे पलि आसिलु। आसी सारापर बाटर देखिलु दुटा आंब पड़ी झील धरी आसला खायापी घरे पहुँचे देखिलु पाउच बिक्री आसाला तो मामा ये किणुला आम समस्ते खायापी बस पड़लु भात आज अर भात होता आम झीवर मोर टिके बसिलु टीवी देखिलु टीवी देखी सारापर केते बोले शोई पड़चु से कथा जान शोक उठला टे बाहर को आम जाइलु बाबा ये आम फुल धरिकी आसुले कारण ये गचर फुल बहुत सुंदर लगुला। संध्या बेले आम टे झीवर मोर चाहा पिठा खाईदेलु। भिडियोटी भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब निश्चय करेंगे।